ᱦᱚᱯᱚᱝ ᱴᱩᱰᱩ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱤᱠᱨᱚᱢ ᱢᱟᱨᱟᱱᱰᱤ ᱨᱟᱸᱪᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱮᱢᱯᱷᱚᱨᱰ ᱦᱚᱥᱯᱤᱴᱟल ᱨᱮ ᱵᱟᱨᱯᱮ दिन ᱵᱷᱮᱱᱴᱤᱞᱮᱴᱟᱨ ᱨᱮᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ। देला नोआ भिडियो रेबुन बड़ाया भेंटिलेटर चेक कना और भेंटिलेटर दो चेक लगाय कमिया। भेंटिलेटर दो लाइफ सेविंग डिवाइस को मेता। मेडिकल भेंटिलेटर उनकान होल लगे अड़ी जरूरा जहां दो साहेद रे दिक्कते इकवा। नोआ माबुन बड़ाय गया अबुआ साहेद डहार दो लंग्स संग जुड़ो तहेना और लंग्स कार्बन डाइऑक्साइड अबुआ हॉर्मो खोज बारहे तूता। भेंटिलेटर दो रेस्पिरेटर ब्रेथिंग मशीन मैकेनिकल भेंटिलेटर को मेता। और नोआ भेंटिलेटर दो लंग्स रे हवा एमा और उना हवा रे ऑक्सीजन रिया लेवल ढेर गी तहेना। भेंटिलेटर रे ह्यूमिडिफायर हो तहेना जहां दो हवा सप्लाई ते हीट और मॉइस्चर होय मिसाला ताकि नोआ हवा पेशेंटा बॉडी रे टेम्परेचर संग मिले तीरे पेशेंटा बॉडी रे ऑक्सीजन बंग चला और उनी साहेद अड़ी मुश्किले इकवा उनरे उनी मेडिकल भेंटिलेटर रेकु दोहोया। भेंटिलेटर खोज लंग्स धबीज हवा तिये लगिते उनी रोगी मास होकु हरो दड़ियोया। अगर जुदी पेशेंट अड़ी सीरियस आए तबे उनी ब्रीदिंग ट्यूब जरूरया। उनिया मुचा बखाज मुँह खोज एंडोट्रेकियल ट्यूब पेशेंटा विंड पाइप माने ट्रेकिया रेकु आदेर कुआ। नोआ ट्यूब आदेर तायम पेशेंट बाय रोड दड़िया और जम हो बाय दड़िया। भेंटिलेटर प्रेशर यूज कते ऑक्सीजन युक्त हवा लंग्स रे कूला भितरी और कार्बन डाइऑक्साइड दो बॉडी खोज बारहे तूता। उनका लिखाज पेशेंट ऑक्सीजन ने न्यामा और बड़ाई गया बुन भेंटिलेटर मशीन दो कोरोना समय अड़ी जस्ती को इस्तेमाल दा उन समय दो खाली साहेद रिया दिक्कत ताहे कना। कोरोना वायरस डायरेक्ट लंग्स रेको अटैक तने और साहेद रिया दिक्कत हुई कान तने ते भेंटिलेटर मशीन रिया अड़ी जस्ती को इस्तेमाल तने और हर जुवट को लगिते अड़ी जस्ती गोड़ो एमो कान तने भेंटिलेटर मशीन जहांटा दबुन मेन किया लाइफ सेविंग मशीन। इन आसोग कना नोआ वीडियो रे भेंटिलेटर चेक कना बुझाव किदा पे मा तबे निये वीडियो रे दो इनगे आबार दाराय वीडियो रे बुन ᱧᱟᱯᱟᱢᱟ अड़ी उसरा गे।